जय बाबा बर्फानी जी, भूखे को अन्न और प्यासे को पानी। बाबा जी के सभी प्यारे भक्तों को ओम नमः शिवाय। तेज है। और सर देखो चश्मे वाले, गॉगल वाले, स्पेक्स वाले। चले ना बेस पे। हाँ चलो पकड़े हुए आप। हमारी तरफ प्रार्थना यह है कि आप अपने अपने बाथरूम में, यानी उस पर लिखा है कि जेंट्स बाथरूम कौन से हैं या लेडीज बाथरूम, लेडीज लेटरिन। बाबा जी के सभी प्यारे भक्तों को ओम नमः शिवाय।